अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अहमद इलेक्ट्रॉनिक में आपका स्वागत है। उम्मीद है दोस्तों, आज हम बात करते हैं 1 HP की जो सेलोजेट मोटर होती है। 1 HP का प्लेटफॉर्म, उसमें सील कैसे पड़ती है, उसका यानी पंखा कैसे रिपेयर होता है। तो दोस्तों, ये इस मोटर का रूटर है। ये इस मोटर का रूटर है, देख सकते हैं। इसकी जो ये शाफ्ट है, ये आप देख सकते हैं आप, इसमें पीतल का माल रखा हुआ है, यानी ये शाफ्ट बनी हुई है। तो ये पहले गली हुई थी, जिसकी वजह से ये मोटर में इस जगह पानी टपक रहा था। ये सील की जगह, शाफ्ट की जगह होती है, यहाँ पानी टपक रहा था। ये गली हुई थी, ये काफ़ी बहुत डैमेज थी, बहुत वायरस थी। तो दोस्तों, अभी हम इसे चालू करते हैं और दोस्तों पानी उठा के भी देखेंगे। दोस्तों, सबसे पहले वही ये मोटर हमें पीछे से खोलनी होगी, क्योंकि हमने साफ निकालने के लिए इसे बंद कर दिया था। साफ निकालने के बाद जिससे कोई सामान हमारा गुम ना हो। ये हो गया। सील का डिब्बा भी है, वो जैनो का जैनो। इसमें 4 वोल्ट होते हैं, 3 हमने पहले खोल दिए थे, चौथा ये खोला है। बहुत आराम से चोट मारनी होती है, वरना तो ये नक्का टूट जाता है यहाँ से। इसके पार्ट्स है। तो दोस्तों, सबसे पहले हम इसमें बेरिंग फिट करेंगे। बेरिंग जो का हमारा इसमें आता है 6203 नंबर बेरिंग। बासठ 03 दोनों नंबर बेरिंग है। एक बेरिंग हम आगे ठोकेंगे। मोहम्मद हुसैन, देख सकते हैं आप, सॉफ्ट बेरिंग हमने दोनों फिट कर दिए। और दोस्तों, ये इसमें सील पड़ती है 12 mm बेरिंग। इसमें चौड़ी वाला इम्पेलर होता है, जोन से पंप में चौड़ी वाला इम्पेलर होता है। ये जो चौड़ी वाला इम्पेलर होता है, इसमें 12 mm सील पड़ती है, 12 mm बेरिंग। देख सकते हैं आप, ओरिजिनल सील है। दोस्तों, आप हम फिट करते हैं इसे। सबसे पहले हम इसका पत्थर फिट करेंगे, जो हमारी मोटर के इस हिस्से में आता है। देख सकते हैं आप, हमारी मोटर के पंखे के इस हिस्से में आता है। देख सकते हैं, ये हमारे पत्थर टूट गया। अब सबसे पहले हम इसके अंदर
पंप के अंदर ये हम अपनी शाफ्ट डालते हैं। देख सकते हैं शाफ्ट एक बार फिर ये बनी हुई शाफ्ट है, पीतल का माल रख के ये बनी हुई है, देख सकते हैं आप। ठीक है, ये हो गई, ये घूम रहा है, ये हमारा पत्थर नहीं घूम रहा। अब हम जो सील है हमारी 12 mm बेलो, जिसका हमने पत्थर पहले ठोका था, ये ठोकनी होती है। और हम ये देखते हैं कि ये सील हमारी इस जगह टाइट है कि नहीं। तो सील हमारी टाइट है, देख सकते हैं। उसके बाद में हम ये लगा देते हैं इसका इम्पेलर, जो कि हमारा सीधी चूड़ी का होता है लगभग। ये हमने इम्पेलर फिट कर लिया है। अब सबसे पहले हम इसे लगाते हैं, इसका ये वाला सिरा, यानी हमारे पंप का ये वाला सिरा हम इम्पेलर के साइड लगाते हैं और बिल्कुल सीधा रहना चाहिए हमारे। और ये जो हमारा पार्ट है पंप का हमारे, इसमें ये जो एयर लेने के लिए छेद है, ये देख सकते हैं आप। ये जो छेद है इसका ये नीचे वाली साइड आता है। ठीक है, और हम इसे फिट कर लेते हैं। इसके हम बोल्ट खींच लेते हैं। तो ये हमने चारों बोल्ट लगा लिया है जिसके, अब हम इन्हें टाइट कर देते हैं। देख सकते हैं दोस्तों, हमारा पंप बिल्कुल फिट हो गया। अब हम तैयारी करते हैं मोटर फिट करने की। कुछ नहीं, इसमें जो मोटर का स्टेटर है हमारी पंप का, तो ये जो साइड है हमारी लीड हो, ये देख सकते हैं आप, लीड है जूम करके, ये जो लीड है ये देख सकते हैं आप, ये लीड है पिछली साइड में आती है, बैक साइड। तो और दोस्तों हमें इस पर चोट नहीं मारनी होती। क्या होता है कभी कभी जो हमारे कम जानने वाले दोस्त होते हैं वो क्या करते हैं, इस पर चोट मारते हैं। जब हम इस पर चोट मारते हैं तो ये डैमेज हो जाती है, इसकी कर्नी मोटर की डैमेज हो जाती है, जिससे हमारा ये कवर सही से नहीं बैठ पाता। तो इसमें हमें हमेशा कवर लगाना होगा पिछला, उसके बाद ही हमें नट टाइट करके इसकी जो है चोट लगानी है। बेरिंग पे ही चोट लगा रहे हैं। ये वाला है तनासुल, वो ये मोटर है, तो देख सकते हैं हमारी मोटर फ्री हो गई बिल्कुल। देख सकते हैं हम मोटर हमारी घूम रही है। और दोस्तों ये जो पंखा होता, ये पंखा हमारी मोटर को ठंडा करने के लिए होता, कूल करने के लिए, इसे ज़रूर लगाना होता है हमें।
11 की बोतल ना जाए तो दोस्तों देख सकते हैं हमारी मोटर बिल्कुल कंप्लीट है हमारा पंप।